घर वालों से जिद करके छत पे सो गया और बहुत बुरी बनी जैसे। फिर मैं छत पे गया लेकिन वहाँ दूर थी। जल्दी से पानी की बाल्टी लाया और शुरू हुई सफाई और सूर्यास्त से पहले जगह शीशे की तरह चमकी। भगवान आगे ना आए और मम्मी मान गई। मम्मी सब्जी बना रही, मैंने पानी की बोतल दी और मम्मी से बिना मनमानी परमिशन ली। पूजन के बाद ब्रश करके कहा, मम्मी आशीर्वाद दे हमको, दूध देखने को खाना ले जाओ। मैंने बेटा क्यों लाए हो? जाके घर से नाक लगा, बगल की साइड तकिया रखा, फैन से लगा के पंखा चला और मच्छरों का सुरक्षा कवच लगा। पानी की बोतल अपनी खोपड़ी में करके मैं सोचता快手，拥抱每一种生活。